الحمد لله حمد الشاكرين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها صلاة المحبين المتبعين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وأمته الكريمة وآله وصحبه وبارك وسلم. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، انشاء اللہ العظیم آج کی اس نشست میں ہم قرآن مجید کے اگلے ڈیڑھ پارے کا خلاصہ قدر اجمال، یعنی پہلے پارے کا نصف اول اور تیسرا پارا مکمل، اس کے مضامین کو اجمالاً انشاءاللہ العظیم جانیں گے، سماعت کریں گے. اس کے بعد انشاءاللہ العظیم چند چنیدہ مقامات سے چند مخصوص آیات کی تشریح اور تفسیر قدر تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ ہم سماعت کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں حق کہنے، حق سننے، حق پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، اور ہر کام ہمیں اللہ کی رضا کے لیے کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. دوسرے پارے کے نصف اول میں شروع کی جو پہلی 10 آیات ہیں، ان میں پہلی آیت منافق کے حوالے سے گفتگو کرتی ہے، اس کے بعد ایک عظیم مومن صحابی ان کا تذکرہ اس آیت میں ملتا ہے، اور اس کے بعد اور ایک آیت، وہ آیت بھی ایک عظیم صحابی جو اہل کتاب میں سے تھے اور بعد میں مسلمان ہوئے، ان کا تذکرہ اس میں ملتا ہے. اس کے بعد کی جو آیتیں ہیں تقریباً باقی کی 6-7 آیتیں لگ بھگ، اس میں بنی اسرائیل کے آپسی اختلافات اور بنی اسرائیل کس طریقے سے آپس میں مختلف ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہدایت دی، ہدایت دینے کے بعد اس کا تذکرہ ملتا ہے. پہلی جو آیات ہیں، ابتدائی نصف اول کی جو پہلی آیات ہیں، اس میں اس کے شان نزول کچھ اس طریقے سے ہیں. اخنس ابن شریق ایک منافق تھا، یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب کبھی آتا، جب کبھی حاضر ہوتا، تو یہ بڑی میٹھی میٹھی باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کرتا، تعریف کرتا، اور ایسا ظاہر کرتا جیسے کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بہت زیادہ خیر خواہ ہے اور بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے، اور جب پیچھے جاتا تو اس کا رنگ بالکل مختلف ہوتا، اور یہ مسلمانوں کے مال کو، مسلمانوں کے جانوروں کو ہلاک کرتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَمَن يُعْجِبُكَ کہہ کر کے اس کے اقوال کے حوالے سے، پھر اس کی حقیقت کے حوالے سے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مطلع فرمایا. اس کے بعد جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عظیم صحابی ہیں، مکہ مکرمہ میں رہتے تھے، جب یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر وہاں سے مدینہ شریف تشریف لے آئے، تو بہت سارے صحابہ ایک ایک کر کے آنے لگے. انہی آنے والے صحابہ میں حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے. اللہ نے آپ کو مال و متاع سے بھی نوازا تھا. جب یہ نکلے تو قریش کو پتا چلا کہ یہ جا رہے ہیں، لہذا قریش نے آپ کا تعاقب کیا اور آپ کو پکڑنے کی کوشش کی. جب قریش آپ کے قریب آئے تو آپ اپنے تیر و کمان کو آپ نے لیا اور آپ نے اعلان کیا کہ دیکھو میرے پاس جتنی تیریں ہیں، جو بھی میرے قریب آئے گا میں
ये तीर उसके सीने में पेवस कर दूंगा, उसके बाद फिर मैं तलवार से लड़ूंगा और यकीन मानो कि तुम में से कोई यहां से नहीं बचेगा, क्योंकि तुम मेरे और मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरमियान के दरमियान तुम आड़े आने की कोशिश कर रहे हो, तुम मुझे रोकने की कोशिश कर रहे हो। अगर तुम्हें माल चाहिए तो फला फला जगह मैंने माल जमा कर दिया है, माल को दफना दिया है, जाओ तुम वहां से जाकर के माल हासिल कर लेना, लेकिन मुझे तुम मदीना शरीफ जाने से रोक नहीं सकते। अगर जाने से रोकोगे तो उसके बाद फिर फैसला तलवार करेगी और तीर करेगी। ये साहबा का जज्बा था कि वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बात आती तो वो न किसी से डरते और न किसी का खौफ खाते और न ही किसी खतरे की वो परवाह करते। ये हकीकी ईमान की अलामत है। हमें भी यही चाहिए कि जब बात अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हो तो किसी की परवाह न करें, क्योंकि जब आप अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए हिम्मत दिखाएंगे तो उस हिम्मत को कामयाब बनाना ये अल्लाह के जिम्मे है। अल्लाह हमें जज्बे ईमानी से सरशार फरमाए। फिर जब ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचे तो अल्लाह करीम ने आयात नाजिल फरमाई कि वो लोग जो अपनी जानों को अपनी रब की रजा के लिए कुर्बान कर देते हैं उनका तस्करा फरमाया, जिससे हजरत सुहैब रूमी की तरफ इशारा हुआ। फिर फरमाया गया कि इन अल्लाह रऊफ़ बिल इबाद, अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से रहम फरमाने वाला है, और खसूसियत के साथ हजरत सुहैब रूमी के हक में ये आयत नाजिल हुई। उसके बाद फिर एक आयत जो आयत नाजिल हुई उसमें अब्दुल्लाह इब्ने सलाम और अहले किताब में से वो लोग जो मुसलमान तो हो गए थे लेकिन अभी भी कुछ आमाल जो है अहले किताब के यहाँ जो होते थे उसको करते थे, यानी वो आमाल जिनको मुकुली तौर पे मना नहीं किया गया था और अहले किताब में उन आमाल को अच्छा समझा जाता था वो करते थे। तो फिर आयत नाजिल हुई, इरशाद फरमाया गया कि उदखुलु या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलु फिस्सिल्मी काफा, ईमान वालों इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। उसके बाद की आयात बनी इसराइल का जिक्र करती है। इसके बाद तकरीबन 12 आयात इसमें मोमिनीन की आजमाइश का तस्करा मिलता है, मोमिनीन की आजमाइश का जिक्र मिलता है, जिसमें अल्लाह तबारक व ताला ने ये बयान फरमाया कि जन्नत में ऐसे ही आप दाखिल नहीं हो सकते। ऐसे ये मत सोच लेना कि आप सीधे सीधे यूं ही जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। जन्नत में दाखिल होने से पहले पहले आपको उन मराहिल से गुजरना पड़ेगा जिन मराहिल से गुजर के जन्नत मयसर आती है। फिर पिछली उम्मतों का जिक्र किया गया कि उन पर इस कदर शदीद सख्ती बरती जाती कि लोहे की जो कंघियां होती उन कंघियों से उनके सरों में कंघा किया जाता, जिसकी वजह से बालों के साथ साथ जिल्द भी निकल के आ जाती। और कुरान फरमाता है कि यहां तक कि इस कदर उनको सताया गया, जुलजिलू उनके कदमों के अंदर लग्जिश आने लगी। उसके बाद फिर उन्होंने और जो रसूल थे उन्होंने कहा कि मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने खबर दी कि अल्लाह की मदद बहुत करीब आने वाली है। तो आजमाइश ये जरूरी है, इसका तस्करा हुआ। उसके बाद नुसरत इलाही का मुजदा मैसर सुनाया गया। उसके बाद अशहुर हुरुम में और मस्जिद हराम में किताल के हवाले से बात हुई कि जो अशहुर हुरुम है, जो हज के महीने हैं अशहुर हुरुम, उनमें किताल करना और फिर मस्जिद हराम में किताल करना ये बहुत ही बुरी चीज है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने ये भी बयान फरमाया कि बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो तुम्हें अच्छी लगती हैं लेकिन वो हकीकत में तुम्हारे लिए अच्छी नहीं होती, और बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो तुम्हें अच्छी नहीं लगती लेकिन वो हकीकत में तुम्हारे लिए अच्छी होती है, ये सब अल्लाह जानता है, इसका तस्करा हुआ। लिहाजा अशहुर हुरुम में और हुदूद हरम में किताल को ये फरमाया गया कि बहुत बड़ा गुनाह है, ये बहुत बड़ा गुनाह है इसमें किताल करना, हुदूद हरम के अंदर खून रेजी करना। इसीलिए हजरत इमाम महदी की आमद की जो बड़ी अलामतें बताई गई हैं उन अलामतों में भी इस बात का जिक्र मिलता है कि अशहुर हुरुम में और किताल होगा और हाजियों को कत्ल किया जाएगा। ये हजरत इमाम महदी की आमद की बड़ी अलामतों में से एक अलामत है। उसके बाद शराब के नुकसानात अल्लाह तबारक व ताला ने बयान फरमाए और यतीमों के साथ भलाई का हमें दर्ज दिया गया। उसके बाद मोमिना औरतों की अहमियत का तस्करा हुआ कि काफिर औरतें अगरचे तुम्हें अच्छी ही लगे, याद रखो वो तुम्हें जहन्नम की तरफ ले जाएंगी और अल्लाह तुम्हें मगफिरत और जन्नत की तरफ बुलाता है, और मोमिना औरतें तुम्हारे लिए हमेशा बेहतर हैं, तुम काफिर औरतों से निकाह मत करो बल्कि मोमिना औरतों से निकाह करो, चूंकि ये तुम्हारी दुनिया के लिए भी और तुम्हारी आखिरत के लिए भी बेहतर होंगी।
उसके बाद बेकार की जो कस्में हैं उन कस्मों का तस्करा होता है। ये मुकम्मल हुआ। उसके बाद तकरीबन आगे के जो चार रुकू हैं, आगे के जो चार रुकू हैं, उन चार रुकू में तलाक और उसके अहकाम आदाब व उसूल, इद्दत के अहकाम आदाब व उसूल, उसके बाद रजाअत के अहकाम व उसूल के कितने दिनों तक बच्चे को दूध पिलाना है, बच्चे को दूध पिलाने की मुद्दत क्या होगी और उसमें उजरत किसके जिम्मे होगी, ये सारी चीजें और मुतल्लका औरतें जो हैं उनके हुकूक के हवाले से यहाँ पे कलाम हुआ। आप सब जानते हैं कि जिन हालात से हम और आप सब वहां गुजरे वतन अजीज में, कि ऐसे लोग जिन्होंने खुद अपनी, जिनकी खुद की बीवियों का कोई पूछने वाला नहीं है, जो अपनी बीवियों को ना संभाल सके, वो मुसलमानों के इतने हमदर्द बन गए, वनऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, के वो मुसलमान ख़वातीन की हमदर्दी के नाम पे तलाक के हवाले से कानून पास कराने के लिए कोशिशें करने लगे। ये सारी चीजें की गई और तलाक के हवाले से वो मुसलमानों को अपना दीन समझाने लगे। ये सब चीजें इसलिए होती हैं क्योंकि हमने कुरान से अपना दीन नहीं सीखा, हमने कुरान से अपना दीन नहीं सीखा। अगर तलाक के अहकाम जो अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाए हैं और मुतल्लका औरतों के जो हुकूक बयान किए गए हैं और उनके साथ भलाई का जो हुक्म दिया गया है, जो उसूल और जवाबित बयान किए गए हैं, इनको पढ़े। देखिए तकरीबन चार रुकू के अंदर तफसील के साथ ये गुफ्तगू वहां पर हुई। अल्लाह हमारे नौजवानों को, मुसलमानों को कुरान करीम के मुताले की तौफीक अता फरमाए ताकि हम अपना दीन कुरान और हदीस से हासिल करें, ऐरे गैरे से हमें हासिल करने की जरूरत न पड़े। उसके बाद अगली 10 आयात में ताऊन और उस फिर हिलाक होना बनी इसराइल के हवाले से जिक्र हुआ यहां पर भी। उसके बाद अल्लाह ने उनको किस तरीके से जिंदा किया उसका तस्करा हुआ। तालूत और जालूत और दाऊद अलैहिस्सलाम, ताबूत सकीना का तस्करा हुआ, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ममलिकत का जिक्र हुआ, अल्लाह ने कैसे आपको फतह अता फरमाई, इस बात का तस्करा हुआ। इस बात का जिक्र करते करते दूसरा पारा यहां पर मुकम्मल हो जाता है, यहां पर दूसरा पारा मुकम्मल होता है। तीसरे पारे के पहले रूप में जो तीसरा पारा है उसका पहला रूप यानी फर्स्ट क्वार्टर में जो अहम मजामीन जिन पर गुफ्तगू हुई, रसूलों की फजीलत के हवाले से, उसके बाद फिर के अल्लाह ने बाज रसूलों को बाज पे फजीलत दी है, इससे इस पारे की इब्तिदा होती है। और अल्लाह तबारक व तआला ने एक अजीम आयत जो आयतुल कुर्सी है, आयतुल कुर्सी, गुज़िश्ता दर्स में हमने जादू के हवाले से गुफ्तगू की थी। आयतुल कुर्सी जादू का अहम तरीन तोड़ है। अगर आयतुल कुर्सी का विर्द लोग जारी रखें और हमेशा इसकी पाबंदी करते रहें तो इसकी बरकतों से अल्लाह जादू के असरात से महफूज फरमाता है। और साथ ही साथ मुअव्वज़तैन जो आखिरी दो सूरतें हैं या चार कुल हैं, इनको पढ़ लें तो इंशा अल्लाहु अज़ीम इससे भी जादू से अल्लाह तबारक व तआला महफूज फरमाता है। उसके बाद हजरत इब्राहिम और नमरूद के दरमियान में जो मुनाजरा हुआ उसका तस्करा हुआ, हजरत उज़ैर का हुआ, उसके उनका वाकया बयान, फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया बयान हुआ। उसके बाद इन्फाक फी सबीलिल्लाह के हवाले से तफसील के साथ यहां पे कलाम हुआ और उसूल बताए गए कि इन्फाक फी सबीलिल्लाह कैसे होना चाहिए। आजकल ये सोशल मीडिया पे चीजें देखने को मिलती हैं कि 10 गरीबों को 4 गरीबों को खाना खिलाया या उन्हें राशन पहुंचाया तो उसके साथ साथ 30-25 सेल्फियां लेते हुए लोग नजर आते हैं, नौजवान नजर आते हैं। अरे किस चीज का हम प्रचार कर रहे हैं या हम किस चीज को वहां पे बयान कर रहे हैं? क्या किसी की मोहताजी या किसी की हाजतमंदी या किसी की जरूरत को हम उसकी तशहीर बना के एडवर्टाइज कर रहे हैं? मैं मुअद्दबाना गुजारिश करता हूं हमारे सारे अहबाब से, सारे मुसलमानों से, कि अगर कार खैर करो तो अल्लाह की रजा के लिए करो। और फिर खुदारा वो जो गरीब नादार लोग हैं उनके फोटोज, उनके चेहरे और उन सबको लाकर सोशल मीडिया पे आम मत करें, अल्लाह की रजा के लिए खर्च करें। चूंकि इन्फाक के जो उसूल अल्लाह ने बयान फरमाए उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया जो कुछ देना है वो रियाअन लिन्नास ना हो, वो लोगों को दिखाने के लिए ना हो, वो अपने रब की रजा के लिए हो। अगर तुम अपने रब की रजा के लिए दे सकते हो तो दे दो, अगर तशहीर चाहते हो या फिर दे करके जताना चाहते हो हमने इतना दे दिया, फिर उसके बाद उनकी फोटो आप सोशल मीडिया पे आम कर रहे हैं, वनऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, ऐसा अगर करना है तो कुरान कहता है ऐसा करने से बेहतर यह है कि तुम दो ही मत, ऐसा करने से बेहतर यह है कि तुम दो हिम्मत, अगर अल्लाह की राह में देना है तो अच्छे तरीके से दो, अल्लाह की रजा के लिए दो, लोगों को दिखाने के लिए और एहसान जताने के लिए ना दो। इसका तस्करा यहां पर हुआ। उसके बाद खासकर आदाब व उसूल यहां पे इसमें बयान किए गए। सूरह बकरा की के जो आखिरी
तीन रुकू हैं, आखिरी जो तीन रुकू हैं सूरतुल बकरा के, उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने सूदी निज़ाम की खराबी बयान फरमाई। सूदी निज़ाम जो सूद का इंटरेस्ट का ये सिस्टम है, इंटरेस्ट का जो निज़ाम है, लेन देन है, इंटरेस्ट का जो कारोबारी सिस्टम है, इसकी खराबी और इसके नुकसानात और इसके अहकाम यहाँ पे बयान हुए। कर्ज के तिजारत के उसूल बयान हुए, कर्ज देने वालों के लिए उसूल बयान हुए, तिजारत के लिए उसूल बयान हुए। फिर एक अजीम दुआ के साथ सूरतुल बकरा का इख्तिताम होता है। फिर यहां से सूरह आले इमरान शुरू होती है, जैसे सूरह बकरा खत्म होती है फिर सूरह आले इमरान शुरू होती है। तो आले इमरान के पहले तीन रुकू जो है उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुतुब साबिका का जिक्र फरमाया, कुरान मजीद को अलफुरकान कहकर के वहां पे बयान किया गया, और फिर किस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला माँ के पेट में बच्चों की शक्लें बनाता है उसका जिक्र किया गया, आयत मुतशाबिहात और उसकी तावील के हवाले से बयान हुआ, और रासिखीन फिल इल्म की फजीलत बयान हुई। उसके बाद ये बयान, वो अजीम आयत जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया कि अल्लाह ही है वो जिसे चाहे मुल्क देता है और वो जिससे चाहे मुल्क छीन लेता है, इज्जत और जिल्लत सब कुछ अल्लाह के दस्ते कुदरत में है, व तो इज्जु मंतशा व तो जिल्लु मंतशा, इस अजीम आयत का तस्करा भी यहीं पर हुआ। और इताअत रसूल की बरकत का जिक्र हुआ कि अगर तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत से तुमसे अल्लाह मोहब्बत करेगा, तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमाएगा। उसके बाद यहां से तीसरे पारे के इख्तिताम तक, तिलकर रसूल जो तीसरा पारा है, ये इस इन चीजों के पहले तीन रुकू के बाद जो है आले इमरान जो कि जो दूसरा पारा, जो दूसरी सूरत है कुरान मजीद की, सूरत आले, सूरह आले इमरान, इस ये सूरत आले इमरान यानी इमरान की आल, द फैमिली ऑफ इमरान, उस नाम पे रखी गई है, क्योंकि इस सूरत के अंदर खसूसियत के साथ हजरत इमरान की जो फैमिली है उनकी आल है उनका तस्करा यहां पे मिलता है। हजरत जकरिया का जिक्र मिलता है, हजरत याहिया का जिक्र मिलता है, हजरत मरियम का जिक्र मिलता है, हजरत इमरान की जो अहलिया थी उनका जिक्र मिलता है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र मिलता है, उनका तस्करा तफसील के साथ यहां पर किया गया। ये लिहाजा इस वजह से इस सूरत को आले इमरान कहा जाता है। यहां पे खासकर तकरीबन इस पारे की तकमील तक, तीसरे पारे की एंडिंग तक इसी आले इमरान की का जिक्र हुआ। उसमें उसके बाद आयत मुबाहला भी इसमें बयान हुई, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र दोबारा यहां पे हुआ, और आखिर में जो कुफार होंगे उनकी हसरत कैसी होगी जब वो मर कर जाएंगे, तो उनकी हसरत ये होगी कि अगर रुए जमीन के बराबर भी हमें सोना दे दिया जाए तो उसे भी हम फिदिये की शक्ल में अदा करें ताकि आज के इस अजाब से हमें नजात मिले, लेकिन उन्हें कोई दोबारा मौका नहीं मिलेगा। इसका जिक्र होते होते तीसरे पारे का इख्तिताम होता है। अब आइए इंशाअल्लाहुल अजीम हम चंद अहम मकामात से कुछ कदर तफसील इंशाअल्लाहुल अजीम इसी डेढ़ पारे में से सुनने की और जानने की सआदत हम हासिल करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें कुरान मजीद की आयात की बरकतों से मालामाल फरमाए और इसकी नूरानियत से हमारे दिलों को अल्लाह तबारक व तआला मुनव्वर फरमाए। अब ये महीना जो हमारा मुबारक महीना है, ये रमजान करीम है, इस मुबारक महीने की बहुत सारी फजीलतें हैं, इस मुबारक महीने की बहुत सारी फजीलतें हैं, लेकिन इस मुबारक महीने की फजीलत जो कुरान ने अपनी जबान में बयान फरमाई, जो फजीलत कुरान मजीद ने इस महीने की अपनी जबान में बयान फरमाई, अपने अंदाज में बयान फरमाई, वो ये कि रमजान का महीना वो है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम को नाजिल फरमाया, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद नाजिल फरमाया। आए उसमें से कुछ हिस्सा इंशाअल्लाह रजीम हम सुनते हैं। इरशाद होता है, शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फीही अल-कुरआन, शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फीही अल-कुरआन हुदल लिन्नासी व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान। रमजान का महीना जिसमें कुरान उतरा लोगों के लिए हिदायत और रहनुमाई और फैसले की रोशन बातें। फमन शहीदा मिनकुमुश्शहरा फलयसुम, तो तुम में जो कोई ये महीना पाए जरूर उसके रोजे रखे, तुम में जो कोई ये महीना पाए जरूर उसके रोजे रखे।
وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, اور جو بیمار یا سفر میں ہو تو اپنے روزے, تو اتنے روزے اور دنوں میں, یورید یعنی اور دنوں میں اتنے روزے رکھیے, حالت سفر میں ہے اور یا بیمار ہیں, اس حالت میں ہے کہ روزہ آپ نہیں رکھ سکتے, اور روزہ رکھیں گے تو اس سے شدید ضرر کا اندیشہ قوی ہے, ذن غالب ہے, تو ایسی صورت میں آپ وہ روزے بعد میں رکھ سکتے ہیں, یہ چھوٹ شریعت مطہرہ نے آپ کو دی ہے. اللہ آگے فرماتا ہے یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تم پر آسانی چاہتا ہے, اللہ تم پر آسانی چاہتا ہے اور تم پر دشواری نہیں چاہتا, اور تم پر دشواری نہیں چاہتا. وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور اس لیے کہ تم گنتی پوری کرو اور اللہ کی بڑائی بولو اس پر کہ اس نے تمہیں ہدایت کی, اور کہیں تم حق گزار ہو, یعنی کہیں تم شکر گزار بنو تاکہ تم اللہ کے شاکرین بن جاؤ, اللہ کے شکر کرنے والے بن جاؤ. یہاں دیکھیں شہر رمضان, یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل فرمایا. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں نزول قرآن کے حوالے سے کلام فرمایا ہے وہاں دو طرح کے صیغوں کا استعمال ہوا ہے, کہیں باب افعال انزل ينزل نزول کا ذکر ہوا ہے, کہیں باب تفعیل نزل ينزل تنزیل کا ذکر ہوا ہے. تو جہاں جہاں نزول کا ذکر ہوا ہے, باب افعال سے ذکر ہوا ہے, وہاں قرآن مجید کا ایک بار ہی نازل ہونا یہ مراد ہے, اور جہاں جہاں تنزیل نزلنا کا ذکر آیا ہے تو وہ تھوڑا تھوڑا کر کے بحسب ضرورت نازل کرنا یہ مراد ہے. قرآن مجید کے جو نزول ہیں اس کے حوالے سے مفسرین کے یہاں اور علماء کے یہاں دو آراء پائی جاتی ہیں. بعض حضرات یہ فرماتے ہیں کہ نزول النزول نزولین, نزول جو ہے دراصل دو نزول ہے, ایک نزول لوح محفوظ سے باب العزہ اور آسمان دنیا تک, اور پھر آسمان دنیا سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں, ایک قول یہ ہے, اور ایک دوسرا قول ہے جس میں نزول کے تین مرحلوں کا ذکر کیا گیا ہے. نزول کو تین طرح کے نزول کا ذکر ملتا ہے. پہلا تو یہ کہ لوح اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوح محفوظ کی طرف قرآن مجید کو نازل فرمایا, قرآن مجید کو لوح محفوظ کی طرف نازل فرمایا, پھر لوح محفوظ سے جب وہاں نازل کیا گیا اس کے بعد لوح محفوظ سے بیت العزہ کی طرف نازل کیا گیا, اس کے بعد پھر وہاں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جتنی ضرورت رہی تھوڑا تھوڑا کر کے تقریباً 23 سال کے اندر قرآن مجید اس طریقے سے نازل ہوا. تو جہاں کہیں باب افعال کا ذکر ہے, نزول کا ذکر ہے, تو وہاں مفسرین اور علماء یہ فرماتے ہیں کہ مراد وہی ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ سورۃ القدر میں دیکھیں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, انا انزلناہ, تو یہاں دفعہ واحدہ نازل کرنا مراد ہے, یعنی لیلۃ القدر میں ایک ہی مرتبہ نازل کیا گیا پورا قرآن. اور اس کی ایک تشریح بھی کی گئی ہے کہ نزول قرآن کی جو ابتدا ہوئی وہ ابتدا رمضان کریم میں ہوئی, اور وَأَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ مُبَارَكَةَ کہا گیا, وہاں بھی ایک بارگی نزول مراد ہے. وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا, جہاں اس بات کا ذکر کیا گیا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, یہاں بھی تنزیل کا ذکر ہوا, تو یہ دھیرے دھیرے نازل کیا گیا. اس میں حکمتیں کیا ہے, 23 سال میں قرآن مجید کیوں نازل کیا گیا؟ حالانکہ اگر قرآن مجید کی دوسری آیات آپ دیکھیں گے تو وہاں آپ کو اس بات کا ذکر ملے گا کہ کفار جو ہیں انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس بات کا مطالبہ کیا کہ ایسا کیوں نہیں کہ قرآن پورا ہی ایک ساتھ ہماری طرف نازل ہو جائے, چونکہ سابقہ انبیاء کی جو کتابیں تھیں وہ ایک بار ہی پوری ایک ساتھ نازل ہوتی تھی, ایسا سلسلہ تھا. لیکن قرآن مجید کی تخصیص الگ ہے اور قرآن مجید کے نزول کا طریقہ الگ ہے. اس میں کئی حکمتیں ہیں, ان حکمتوں میں سے یہ ہے کہ قرآن جس معاشرے میں نازل ہوا, قرآن جس سرزمین میں اتلا, وہ سرزمین ایسی تھی کہ وہاں لوگ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے, وہاں لوگ پڑھنا لکھنا
नहीं जानते थे, खाल खाल कोई पढ़ना लिखना जानता था। एक बार ही अगर कुरान मजीद नाजिल कर दिया जाता तो वो उस माशरे के हिसाब से वो जो लोग वहां बसते थे उनका उसे एक साथ ही याद करना, महफूज करना, लिखना ये काफी दुश्वार होता। एक हिकमत तो ये बयान की गई, और दूसरी हिकमत इसमें ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसको अलग अलग मौके पे हसब जरूरत नाजिल फरमाया, क्योंकि कुदरत ये जानती थी कि जब महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी दावत इनके सामने रखेंगे तो बहुत सारे ऐसे मौके आएंगे जहां मेरे महबूब की दिल शिकनी होगी, बहुत सारे ऐसे मौके आएंगे जहां मेरे महबूब का दिल तोड़ा जाएगा, मेरे महबूब की दिल आजारी होगी, मेरे महबूब को ताइफ के बाजारों से गुजरना होगा, पत्थरों की बारिश होगी। तो इन सारे मराहिल को कुदरत जानती थी, लिहाजा जब कभी ऐसा मरहला पेश आता तो अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद का कुछ हिस्सा नाजिल फरमाता जिससे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दिलासा मिलता, हुजूर अकरम सल्लम की दिलजोई होती और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को उन हालात का सामना करने में आसानी मयसर आती। एक हिकमत यह भी हुई, और एक ये कि ताकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को इत्मीनान पहुंचाया जाए, दिल को इत्मीनान पहुंचाया जाए, और साथ ही साथ इसमें इस बात को भी मद्देनजर रखा गया कि तशरी और कवानीन का जो बनना है वो एक साथ ही ना हो बल्कि मुख्तलिफ तरीके से हो, मुख्तलिफ मराहिल से गुजार करके हो, बतदरीज हो। लिहाजा तदरीज की हिकमत को भी बरकरार रखा गया। अगर आप देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि जो अहकाम कुरान मजीद में नाजिल हुए हैं, शराब के हवाले से जो अहकाम नाजिल हुए, नशे के हवाले से जो अहकाम नाजिल हुए, वो स्टेप बाई स्टेप नाजिल हुए, तो तदर्रुज मकसूद था, ये भी एक हिकमत है। अब आए इंशाअल्लाह नजीम दूसरे चंद दूसरी आयात की तरफ मुंतकिल होते हैं और इंशाअल्लाह उन आयात के तर्जुमे को और तफसीर को सुन करके इंशाअल्लाह नजीम हम अपने दिलों को जिला बख्शने की इंशाअल्लाह अज़ीम कोशिश करते हैं। देखिए इस पारे के अखीर में, दूसरे पारे के अखीर में अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और तालूत जालूत इनका ताबूत सकीना इन सब का यहां पे तस्करा फरमाया है, बनी इसराइल का यहां पे तस्करा हुआ कि आजकल ये कोरोना की वजह से लोगों के अंदर एक खौफ की फजा आम है और हर तरफ लोग जो है इससे परेशान हैं, तो यहां ताऊन का जिक्र हुआ और ये ताऊन दरअसल बनी इसराइल की कुछ बस्तियों में आया था तो वो ताऊन के खौफ से निकलकर वहां से भाग गए, ताऊन के खौफ से निकलकर वहां से भाग गए। तो फिर ये हुआ, कुरान फरमाता है अलम तरा इलल लदीना खरजु मिन दियारिहिम वहुम उलूफुन हजर अल मौत, ऐ महबूब क्या तुमने ना देखा था उन्हें जो अपने घरों से निकले और वो हजारों थे मौत के डर से, फकाल लहुमुल्लाहु मूतु, तो अल्लाह ने उनसे फरमाया मर जाओ। ये दरअसल ताऊन से डर के भागे थे, लेकिन ये ताऊन से नहीं मरे, अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि मर जाओ, तो वह हजारों की तादाद में बैक वक्त मौत का शिकार हो गए। तो यहां बताना यह मकसूद था कि मौत जो है मुकर्रर है, मौत जो है मुकद्दर है, लिहाजा इस तरह की वबाएं या बीमारियां जो फैलती हैं तो वहां हमारे लिए हुक्म यह है कि जिस जगह वबा फैली है अगर आप वहां रहते हैं तो आप वहां से निकल के दूसरी तरफ ना जाएं, वहां से ना भागें, और अगर आप बाहर रहते हो तो जिस जगह वबा फैली है तो उस वबा में आप दाखिल ना हो, ये हमें हुक्म दिया गया है। तो लिहाजा बनी इसराइल गए, मर गए, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनको जिंदा किया। ये हजरत अशमवील अलैहिस्सलाम उनका वक्त था तो अल्लाह ने उनको जिंदगी अता फरमाई, यहां इसका तस्करा हुआ। उसके बाद फिर जो है आगे तालूत जालूत का तस्करा मिलता है, इसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वकाल लहुम नबीयुहुम इन्नल्लाह कद बअथ लकुम तालूत मलिका, और उनसे उनके नबी ने फरमाया बेशक अल्लाह ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बनाकर भेजा है। कालू अन्ना यकूनु लहुल मुल्क अलैना व नहनु अहक्कु बिल मुल्क मिन, बोले उसे हम पर बादशाही क्यों कर होगी और हम उससे ज्यादा सल्तनत के मुस्तहिक हैं। वलम युता सअतम मिनल माल, और उसे माल में भी उसत नहीं दी गई। इनका यह सोचना था कि बादशाह वही बन सकता है जो मालदार हो और माली घराने से ताल्लुक रखते हो, जिसका फैमिली बैकग्राउंड बहुत मजबूत हो, ये इनकी सोच थी, ये इनकी फिक्र थी।
तो अल्लाह तबारक तआला ने इसकी तर्दीद फरमाई, फिर फरमाया काला इन अल्लाह अस्तफाहु अलैकुम वजादहु बस्तन फिल इल्म वल जिस्म वल्लाहु युती मुल्कहु मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। फरमाया उसे अल्लाह ने तुम पर चुन लिया और उसे इल्म और जिस्म में कुशादगी ज्यादा दी, यानी अच्छी सेहत दी और बेहतरीन इल्म से अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें नवाजा, तंदुरुस्त बनाया। और अल्लाह अपना मुल्क जिसे चाहे दे और अल्लाह उसत वाला इल्म वाला है, यानी हुकूमत चलाने के लिए इल्म की जरूरत होती है। और जाहिल किसी के भी सर पे मुसल्लत हो जाए तो उस कौम का अंजाम आप बखूबी जानते हैं कि वो कौम के किस अंजाम को पहुंचती है। हुकूमत चलाने के लिए या मुल्क चलाने के लिए इल्म की जरूरत होती है, तालीम की जरूरत होती है और जिस्म यानी तंदुरुस्ती और सेहत की जरूरत होती है, अल्लाह ने बयान फरमाया। और फिर यह बयान हुआ कि अल्लाह जिसे चाहे मुल्क अता करे, तुम कौन होते हो कि अल्लाह इसे मुल्क दे इसे मुल्क दे, इस तरह की बातें करने वाले। अल्लाह जिसे चाहता है मुल्क अता फरमाता है। وقال لهم نبيهم ان آية ملكه ان يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة। और उनसे उनके नबी ने फरमाया उसकी बादशाही की निशानी ये है कि आए तुम्हारे पास ताबूत, ये ताबूत से ताबूत सकीना मुराद है, जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है और कुछ बची हुई चीजें हैं मुअज्जज मूसा और मुअज्जज हारून के तरके की, उठाते लाएंगे उसे फरिश्ते। जब बनी इसराइल तालूत को बादशाह मानने से इनकार करने लगे तो हजरत इश्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खबर फरमाया कि ताबूत सकीना फरिश्तों के जरिए आप तक पहुंचेगा, इनसे कहें कि ताबूत सकीना इनकी बादशाहत की अलामत है, तो जब ये देखेंगे तो उसे मान लेंगे। लिहाजा ताबूत सकीना फरिश्ते ले आए। ताबूत सकीना ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिया गया लकड़ी का एक संदूक था और इस पे सुनहरा काम किया हुआ है। इस संदूक के अंदर बुजुर्गों के अंबिया अलैहिस्सलाम के तबर्रुकात हैं, बहुत सारी रिवायतें इसके हवाले से मैसर आती हैं। ये ताबूत सकीना जो है इसके हवाले से रिवायतें ये भी मिलती हैं कि आखिरी जमान में जब हजरत महदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैतुल मुकद्दस पहुंचेंगे तो ताबूत सकीना निकाला जाएगा बुहैरा तिब्रिया से गैलिलियोसी जिसको कहा जाता है, और या तो गारे अंताकिया, ये दो चीजों का जिक्र मिलता है, तो गारे अंताकिया से निकालेंगे और निकाल करके आपके सामने रखा जाएगा तो उसे देख के बहुत सारे यहूदी उस वक्त ईमान ले आएंगे। उसका यहां पे जिक्र हुआ। उसके बाद आगे सारी चीजों का जिक्र किया गया कि अल्लाह तबारक व ताला ने तालूत जो बादशाह था उसी में हजरत उस बादशाह ने तकरीबन 70,000 का लश्कर जमा किया, उसी लश्कर में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भी थे। और अल्लाह ने यह चाहा कि दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथों जो जालूत है, वो ये जालूत जो है दरअसल अमालिका का सरदार था, ये जो कौम थी बहुत बड़ी कौम थी, ये बहरे रूम के किनारे फलस्तीन और उर्दुन इसके दरमियान में, मिस्र फलस्तीन उर्दुन आसपास में यहां पे ये कौम बसती थी। ये चूंकि बनी इसराइल पे काबिज हो गए थे, इन पे जुल्म करते थे, इनकी बस्तियों को इन्होंने लूट लिया था, लिहाजा इन्हें बैतुल मुकद्दस से निकालने और उन बस्तियों अपनी बस्तियों को आजाद कराने के लिए बनी इसराइल को जिहाद का हुक्म हुआ। तो उस जिहाद में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बुनियादी किरदार अदा किया, चूंकि आप अपने भाइयों में अपने वालिद की जो औलाद थी उनमें सबसे ज्यादा दिखने में कमजोर नजर आते थे और इस जंग के दरमियान आप बीमार थे। जो जालूत तालूत बादशाह था इसने ऐलान किया था कि अगर कोई जालूत को कत्ल करेगा तो मैं उसे अपनी आधी सल्तनत दूंगा और अपनी बेटी से उसका निकाह करूंगा। मशीयत इलाही ने यह चाहा कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को खबर हुई और आपने जालूत को कत्ल किया और बादशाह तालूत जो था उसने अपनी आधी ममलिकत हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के हवाले की। कुछ दिनों के बाद उसका इंतकाल हो गया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है बादशाह बने और उनकी ममलिकत यहां से आगे बढ़ी। अल्लाह ने उनको बहुत सारी निशानियां अता फरमाई और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको परिंदों की जबान समझने की का मोजज़ा भी अल्लाह ने उनको अता फरमाया। अब आए कुछ एक दूसरे मकाम से हम चंद आयात सुनते हैं। दरअसल वक्त की तंगी है, यहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम इनके वाकयात को यहां पे बयान किया गया कि हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने जब एक मरे हुए गधे को देखा
और आपने हयात बादल ममात, मौत के बाद दोबारा जिंदा किस तरीके से किया जाता है, उसके हवाले से सवाल किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको 100 साल तक सुलाए रखा, उसके बाद फिर अल्लाह ने दोबारा आपको जगाया, ये सारी चीजें आपको दिखाई गई। और यहां इस बात का जिक्र हुआ कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और नमरूद का जो मुनाजरा था वो बयान किया गया। उसके बाद एक अहम वाकया जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ पेश आया उसका यहाँ पे जिक्र मिलता है। इरशाद होता है, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى, और जब अर्ज की इब्राहिम ने, अय रब मेरे मुझे दिखा दे तू चूं कर मुर्दे जिलाएगा, या अल्लाह मुझे दिखा कि तू कैसे मुर्दों को जिलाता है, अल्लाह आई वांट टू सी के तू किस तरीके से मैयत को जिंदा करता है। ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का सवाल शक की बुनियाद पे नहीं था, क्योंकि आगे की आयात खुद ही कहती हैं, काला अवलम तुमिन, फरमाया क्या तुझे यकीन नहीं है, काला बला, अर्ज की यकीन क्यों नहीं, यकीन तो बिल्कुल है, वलाकिन लियत्मइन्ना कल्बी, ताकि मेरा दिल मुतमईन हो जाए। इसके हवाले से रिवायतें ये मिलती हैं, तफासीर में दो तरह की रिवायतें मिलती हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक मरतबा सफर कर रहे थे, तो सफर के दरमियान में आपने क्या देखा कि कुछ रिवायतों में एक जानवर का जिक्र मिलता है, और कुछ रिवायतों में गधे का जिक्र मिलता है, कुछ रिवायतों में एक मछली का जिक्र मिलता है कि एक मछली पड़ी हुई थी, उसे जो है उसका कुछ हिस्सा समंदर में था, कुछ हिस्सा समंदर के बाहर था, और समंदर के जानवर जो थे वो मछली को खा रहे थे, और बाहर के जो परिंदे थे और दरिंदे थे वो भी मछली का जो बचा हुआ हिस्सा था उसे खा रहे थे। और एक दूसरी बात में जो गधे का जिक्र मिलता है कि उसे आपने देखा तो उसे भी ऐसा ही था कि कुछ परिंदे नोच नोच के खा रहे थे, और कुछ जो दरिंदे होते हैं चीर फाड़ने वाले दरिंदे, गोश्तखोर दरिंदे जो होते हैं वो उसे खा रहे थे। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये देखा कि इसके बदन के जो हिस्से हैं अलग अलग परिंदे अलग अलग दरिंदों के शिकम में जा रहे हैं, अल्लाह करीम इन्हें कैसे जमा करता है, अल्लाह इन्हें कैसे जमा करता है, ये इश्तियाक आपके दिल में आया, तो अल्लाह तबारक व ताला ने आपको हुक्म दिया, आपने अल्लाह की बारगाह में ख्वाहिश जाहिर की, तो अल्लाह तबारक व ताला ने आपको हुक्म दिया। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, काला फखुद अरबातम मिन अत्तैरी फसुरहुन्ना इलैका थुम्मा जअल अला कुल्ली जबलिन मिनहुन्ना जुज़अन थुम्मा दअहुन्ना यातीनका सया। फरमाया अल्लाह तबारक व ताला ने, तो अच्छा चार परिंदे लेकर अपने साथ हिला ले, फिर उनका एक एक टुकड़ा हर पहाड़ पर रख दे, फिर उन्हें बुला, वो तेरे पास चले आएंगे पांव से दौड़ते। अल्लाह ने उन्हें दिखाना चाहा, मुशाहदा कराना चाहा। दरअसल मुशाहदा जो होता है ये अलग होता है, इल्म जो होता है जो सुन करके या पढ़ करके हासिल हो ये अलग होता है, जो देख के इल्म हासिल होता है वो अलग होता है, जो बंदगाने खास होते हैं अल्लाह उनको मुशाहदात कराता है, अल्लाह उन्हें मुशाहदे के जरिए से इल्म अता फरमाता है। और ये जो इल्म हासिल होता है मुशाहदे के जरिए से, ये वो इल्म होता है जिससे कल्ब मुतमईन हो जाता है, इत्मीनान कल्बी हासिल होता है। जो चार परिंदे हैं उनके हवाले से रिवायतों में मिलता है कि अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि चार परिंदे लो, तो जो चार परिंदे लिए गए उसमें से कौवा लिया गया और मोर लिया गया और कबूतर लिया गया और मुर्ग लिया गया, मुर्ग ठीक है, दीक इसका जिक्र मिलता है। इन चार परिंदों को आपने लिया, उसके बाद फिर आपने उनको ज़बह किया, उनको काटा, फिर उनको अच्छे तरीके से जैसे कहा जाता है उसका कीमा बना दिया, उसके बारीक बारीक हिस्से की उनको मिला दिया गया, फिर उनमें का कुछ कुछ हिस्सा मुख्तलिफ पहाड़ों पर रखा, और फिर जब उन मुख्तलिफ पहाड़ों पर रखा तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, अल्लाह ने आपको फरमाया था कि उसे निदा देना, तो आपने निदा दी, तो जैसे ही आपने निदा दी तो आपने क्या देखा कि वो जो मुख्तलिफ हिस्से थे, रिवायतों में ये आया है कि जिल्द अलग थी, गोश्त अलग था, हड्डियां अलग थी, तो पहले हड्डियां अलग हुई, जिस्म जिल्द अलग हुई, और उसके बाद फिर गोश्त अलग हुए, फिर जिन जिन का गोश्त था, जिन जिन की हड्डियां थी और जिन जिन की जिल्द थी वो उनून से जा मिली, वो जिंदा हुए और वो फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। इस तरीके से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने जो इत्मीनान कल्बी का आपने मुतालबा किया था वो सआदत आपको अता फरमाई। एक तो ये है, दूसरा कौन मुफस्सिरीन इसमें ये फरमाते हैं कि अल्लाह ने जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये बयान फरमाया कि हमने आपको अपना खलील बना लिया है,
दरअसल इश्तियाक ऐसी चीज होती है कि इंसान जब तक उसका मुशाहिदा ना कर ले, बार बार ना देख ले, उस वक्त तक उसे इत्मीनान नहीं हासिल होता। ये अल्लाह और उसके नबी के दरमियान की बात है, वहां इश्तियाक कैसा रहा होगा, वहां तमन्ना कैसी रही होगी, हम इस पे ज्यादा कयास नहीं करने जाएंगे। अलबत्ता हम एक मिसाल के जरिए से आपको समझाना चाहते हैं कि अगर आप ये इरादा रखते हो कि हरमैन शरीफैन की हमारी हाजिरी हो, हम हरमैन शरीफैन हाजिर हो जाएं, आपने पासपोर्ट भेजा वीजे के लिए, पता चला एजेंट के जरिए से कि हाँ पासपोर्ट पे वीजा लग गया है, उसने बता दिया कि हाँ वीजा लग गया है, लेकिन जब तक आप उस वीजे को लग के आने के बाद नहीं देखेंगे, जब पासपोर्ट आएगा तो आप खोलेंगे, देखेंगे वीजा, आप उसे इत्मीनान हासिल करने की कोशिश करेंगे, अपनी आंखों से मैं देख लूं, और इस तरीके की जब चीजें होती हैं तो यहां इश्तियाक होता है। दरअसल हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब यह खबर दी गई कि अल्लाह ने आपको अपना खलील बनाया है, तो आप ये चाहते थे कि मैं इसमें इत्मीनान हासिल करूं, क्योंकि खुल्लत का जो मकाम है बहुत बड़ा मकाम है, ये सबको मैसर नहीं आता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये खसूसियत थी कि अल्लाह ने आपको खलीलुल्लाह का दर्जा अता फरमाया, अपने खलील का दर्जा अता फरमाया। तो जो खलील होता है उसके लिए बहुत सारी राजो नियाज की जो बातें होती हैं, वो राजो नियाज की बातों से पर्दे हटा दिए जाते हैं, असरार और रुमूस के पर्दे जो होते हैं वो हटा दिए जाते हैं और हिजाबात हटा दिए जाते हैं, फिर वो अल्लाह तबारक व तआला की तजल्लियात का, रुमूज और असरार का मुशाहदा करते हैं, उनसे महजूज होते हैं। तो जब खुल्लत के हवाले से आपको पता चला कि अल्लाह ने मुझे खलील बना लिया है, तो आपने अल्लाह की बारगाह में उन असरार और रुमूज के मुशाहदे का मुतालबा किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये असरार और रुमूज आपको दिखाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन बुजुर्गों से मोहब्बत और इनके राह पर चलते रहने की तौफीक अता फरमाए। अब आए इंशाअल्लाहुल अज़ीम आगे के कुछ हिस्सों से चंद और बातें हम आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करेंगे एक दूसरी जगह से इंशाअल्लाहुल अज़ीम। जी यहां देखें, इसमें खसूसियत के साथ सूदी निजाम के हवाले से गुफ्तगू हुई, सूद का जो निजाम है उसके हवाले से गुफ्तगू हुई। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अल्लज़ीना याकुलून रिबा ला यकूमून इल्ला कमा यकूमुल लज़ी यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस। वो जो सूद खाते हैं, जो इंटरेस्ट खाते हैं, कयामत के दिन न खड़े होंगे मगर जैसे खड़ा होता है वो जिसे आसेब ने छूकर मखबूत बना दिया हो। यानी आसेब जदा जो होता है जिसका अपना कोई होश नहीं होता, वो अलग ही ख्याल में होता है, लड़खड़ाता हुआ चलता है, यही हाल कयामत के दिन सूद खाने वालों का होगा, कयामत के दिन सूद खाने वालों का होगा। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, ये इसलिए कि उन्होंने कहा बै भी तो सूद ही की मानिंद है। व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, और अल्लाह ने हलाल किया बै को, यानी तिजारत, ट्रेडिंग, कारोबार, बिजनेस, अल्लाह ने इसे हलाल किया, इंटरेस्ट और सूद को अल्लाह ने हराम किया। फमन जाअहु मौइज़तुम मिन रब्बिही फन्तहा फलहु मा सलफ, तो जिसे उसके रब के पास से नसीहत आई और वो बाज रहा तो उसे हलाल है जो पहले ले चुका। वो अमरुहु इलल्लाह, और उसका काम खुदा के सुपुर्द है। यानी नादानी में, ला इल्मी में जो कुछ पहले गुजर चुका, ये उन लोगों के हवाले से है जो इस्लाम में इन अहकाम के नाजिल होने से पहले सूद लेते थे या सूद का मामला करते थे। तो जो कुछ पहले वो ले चुके उनके हवाले से ये इरशाद हुआ कि जो कुछ वो पहले ले चुके उसका मामला अल्लाह के हवाले है, लेकिन अब के बाद ये हुक्म जब नाजिल हो गया इसके बाद उन्हें सूद की तरफ बढ़ना बहुत ही खतरनाक होगा, लिहाजा हुक्म हुआ वमन आदा फउलाइका अस्हाबुन नार, और जो अब ऐसी हरकत करेगा इस हुक्म के नाजिल होने के बाद, जो अब ऐसी हरकत करेगा, दोबारा सूद लेगा या सूदी कारोबार करेगा, सूद खाएगा, इंटरेस्ट लेगा, वो दोज़खी है। तो वो दोज़खी है, हुम फीहा खालिदून, और वो उसमें मुद्दतों रहेंगे। यमहक्कुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात, अल्लाह हिलाक करता है सूद को। सूद लेने वाले शायद ये समझते हैं कि इससे माल बढ़ता है, वनौज़ु बिल्लाह, अल्लाह की इज्जत की कसम,
अल्लाह फरमाता है अल्लाह हिलाक करता है सूद को, यानी सूद को भी, सूद खाने वाले को भी। सूद से जितना भी माल हासिल होता है इसमें ना बरकत होती है ना इससे तरक्की होती है, ये हकीकत में तबाही होती है। अगर जब अपना पेट भर लोगे लेकिन दिलो दिमाग चैन व इत्मीनान से खाली हो जाएंगे, घर बरकत से खाली हो जाएगा। वह यूरबी सदकात, और बढ़ाता है खैरात को, सदका व खैरात को अल्लाह बढ़ाता है। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन अथीम, और अल्लाह को पसंद नहीं आता कोई नाशुकरा बड़ा गुनहगार, यानी सूद लेने वाले नाशुकरे भी होते हैं और बड़े गुनहगार होते हैं, बड़े मुजरिम होते हैं। इन अल्लदीना आमनु व अमिलु सालिहाती व अकामु सलाता व आतु ज़कता लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। बेशक वो लोग जो ईमान लाए और अच्छे काम किए और नमाज कायम की और जकात दी, उनका अजरो सवाब उनके रब के पास है और न उन्हें कुछ अंदेशा हो न कुछ गम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन। ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और छोड़ दो जो बाकी रह गया है सूद अगर मुसलमान हो। यानी जो तुम्हें खबर हुई, मुसलमानों को, मोमिनीन को खबर दी गई कि जब ये खबर मिली तो उसके बाद भी अगर सूद का कुछ माल बाकी था, अगर जो तुम्हारे हक में नफा ही आने वाला क्यों ना हो, तो उसको छोड़ दो, उसे ना लो अगर तुम मुसलमान हो। فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, अगर तुम न करो, فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, तो यकीन कर लो अल्लाह और अल्लाह उसके रसूल से लड़ाई का। यानी जान करके भी जो सूद से बाज नहीं आते, जो इंटरेस्ट ब्याज से बाज नहीं आते, जो गरीबों के खून पसीने की कमाई सूद की शक्ल में उनसे छीनते हैं, उनके हवाले से कुरान फरमाता है कि तुम अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करते हो, तुम अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करते हो, तुम इस तरीके से करके अल्लाह से जंग करने की कोशिश कर रहे हो। और जो अल्लाह से जंग करने की कोशिश करे, कसम खुदा की, वो ना इस दुनिया में कामयाब हो सकता है बल्कि हलाकत उसका मुकद्दर बन जाती है, हलाकत उसकी तकदीर बन जाती है, वो तबाह हो, बर्बाद हो जाता है। अल्लाह करीम मुसलमानों को सूदी कारोबार से नजात अता फरमाए। वइन तुबतुम फलकुम रुऊसु अमवालिकुम ला तगलिमूना वला तुज़लमून, और अगर तुम तौबा करो तो अपना असल माल ले लो, तौबा कर लो, हाँ जो तुमने असल पैसा दिया हुआ है उसको तुम वापस ले लो, जो इंटरेस्ट है उसको छोड़ दो, उसे मत हासिल करो। ला तज़लिमून, ना तुमको तुम किसी को नुकसान पहुंचाओ ना तुम्हें कोई नुकसान हो, इस बात का अल्लाह ने जिक्र फरमाया। व इन कान ذو عسرة فنظرة الى ميسرة وان تصدقوا خير لكم ان كنتم تعلمون, और अगर कर्जदार तंगी वाला है तो उसे मोहलत दो आसानी तक, और कर्ज उस पर बिल्कुल छोड़ देना तुम्हारे लिए और भला है अगर तुम जानो। अल्लाहु अकबर, जिसे तुमने सूद पे पैसे दिए हैं अगर उसके पास चुकाने की ताकत नहीं है तो उसे जबरदस्ती मत करो, उससे जबरदस्ती मत करो। वो अपने बच्चों के की भूख मार के, अपने बच्चों का पेट मार के तुम्हारे लिए सूद और इंटरेस्ट का पैसा देता है, ऐसे लोगों से जबरदस्ती मत करो। खुदारा खुदारा, क्योंकि अल्लाह का कहर नाजिल होगा, अल्लाह का अजाब नाजिल होगा। अल्लाह के कहर से डरो, अल्लाह के अजाब से डरो। और अगर कर्जदार है, तंगी में है, तो उसे मोहलत देना ये बड़ा बाई से सवाब है। फरमाया गया कि हर हर दिन के बदले में, हर हर सेकेंड के बदले में अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स के हक में नेकियां लिखेगा जो कर्जदार को मोहलत देता है। यहां कुरान का अंदाज कितना प्यारा है, कुरान फरमाता है कर्ज को छोड़ दो उस पर, यानी अगर वो ऐसा तंगदस्त है कि दे नहीं सकता तो तुम तकाजा भी मत करो, उसे छोड़ दो ताकि वो अपनी सहूलत के हिसाब से लाए तुम्हें लौटा दे। ऐसा करना अगरचे तुम्हारे लिए मुश्किल है, लेकिन याद रखो दैट इज व्हाट बेटर फॉर यू, दैट इज व्हाट गुड फॉर यू, यही वो चीज है जो तुम्हारे लिए बेहतर है, ये तुम्हारे लिए भला है, इसमें तुम्हारी भलाई है, इसमें तुम्हारे लिए अच्छा है, तुम्हारे लिए फायदा है, तुम्हारे लिए बहुत बेनिफिट्स हैं इसमें। अल्लाह करीम तौफीक अता फरमाए। सूद का ये जो निजाम है, सूद और यहूद,
इनका चोली दामन का साथ, सूद और यहूद चोली दामन का साथ है। ये पेपर करेंसी के जरिए से दुनिया की जो मईशतें हैं, दुनिया की जो इकोनॉमी है, उसको अपने कब्जे में मुट्ठी में रख करके इस तरीके से ये लोग दुनिया का खून चूस रहे हैं कि जो गरीब है वो गरीब से गरीब बनता जाता है, जो अमीर है वो अमीर से अमीर तरीन बनता जाता है, और गरीब गरीब से गरीब तरीन बनता जाता है। एक अहम बात मैं आपको यहां पर बताऊं कि जिस वक्त मैं हुसूल इल्म के लिए मुझे अलजहर जाना हुआ, तो उस वक्त इंडिया में डॉलर की कीमत हुआ करती थी तकरीबन 43-45 रुपीस, 43 या 45 रुपए डॉलर की उस वक्त कीमत हुआ करती थी। और जब हम इजिप्ट गए तो उस वक्त इजिप्ट में एक डॉलर तकरीबन 5 पाउंड या 5.50 पाउंड का लगभग बनता था, 5.5 पाउंड का। अल्लाह अकबर, आज इंडिया में पाउंड की क्या हालत है, इंडिया में डॉलर की क्या हालत है, वो आपके सामने है कि 75 के पार पहुंच गया। और वहां इजिप्ट में जो 5 या 5.5 का होता था वो 15 या 16 तक पहुंच गया। अब आप देखें कि ये डॉलर जो है ये घटता नहीं है, इसके मुकाबले में बाकी जो करेंसियां हैं वो घटती चली जाती हैं और डॉलर बढ़ता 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 चला जाता है। पेपर करेंसी जो 17वीं सेंचुरी की इख्तरा है, 17वीं सदी की यूरोप की इख्तरा है, अगरचे चाइना ने इसमें इब्तिदा से 500 साल पहले से उन लोगों ने इसमें ट्रेडिंग करना शुरू किया, लेकिन इसको जो ग्लोबलाइज किया गया वो 17वीं सदी में किया गया। इसके जो साइड इफेक्ट्स हैं बहुत ही खतरनाक हैं, बहुत ही खतरनाक है। लम्हों में ऐसा हो जाएगा, लम्हों में ऐसा, दिनों में ऐसा हो जाएगा कि पूरा का पूरा मुल्क कंगाल हो जाए। इराक की सूरत हाल हमारे सामने है, इराक की सूरत हाल हमारी नजरों के सामने है कि डॉलर के मुकाबले में इराक की करेंसी की क्या हालत बन गई। अगर यही चीज सोना सोने के मुकाबले में होती, जो इस्लामी निजाम है, इस्लाम में ये पेपर करेंसी अगरचे ये राइज है तो दूसरा कोई अब जरिया इसका नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि हर्ज में अवाम मुब्तला हो जाए तो पेपर करेंसी को भी यूज किया जाता है। लेकिन जो इस्लामी दौर था और 17वीं सदी तक अकॉर्डिंग टू ईसवी, ठीक है, 17वीं सेंचुरी से पहले तक दुनिया में जो ट्रेडिंग वगैरह हुआ करती थी वो हार्ड करेंसी में हुआ करती थी, सोने चांदी में हुआ करती थी, कि जो असले माल है, जो असले माल है। वरना ये पेपर की क्या उकत, आप जिम्बाब्वे को देखें कि रातों रात जिम्बाब्वे की करेंसी ऐसी हो गई कि अगर आपको $1-2 की कोई चीज खरीदनी है तो आपको वहां मिलियंस में पेमेंट करने पड़ेंगे जिम्बाब्वेन करेंसी में। उसकी कीमत इतनी घट गई। मेरे इल्म में जहां तक बातें हैं कि तुर्की का जो लीरा हुआ करता था स्टार्टिंग में वो $1.5 के बराबर हुआ करता था, लेकिन उसका इक्तिसाद मजबूत होने के बावजूद डॉलर के मुकाबले में वो इस कदर कमजोरी का शिकार हुआ कि आजकल 4-5-6 तक वो पहुंच चुका है। तो ये दरअसल चंद साजिशी जहन जिन्होंने पूरी दुनिया के वेल्थ को अपने कब्जे में करने का प्लान बना रखा है, वो डॉलर के जरिए से सारी दुनिया पे हुकूमत करना चाहते हैं, सूदी निजाम को आम करके। और ये जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, उसके बाद वर्ल्ड बैंक है, ये सब क्या है, ये गरीब मुल्कों को कर्जा देते हैं, फिर अपने पसंद की पाबंदियां उन पे लगवा की कानून बनाते हैं, अगर नहीं करते तो पाबंदियां लगाई जाती है, और फिर सूद इतना लिया जाता है, इतना लिया जाता है, इतना लिया जाता है कि वहां पैदा होने वाला हर हर बच्चा कर्जदार पैदा होता है। हर हर बच्चे के सर पे हजारों हजारों लाखों लाखों डॉलर का कर्ज होता है। अल्लाह अकबर, ये इनकी प्लानिंग्स है, ये इनके तरीके हैं। अल्लाह तबारक व तआला सूदी निजाम से इस उम्मत को और पूरी दुनिया के लोगों को नजात अता फरमाए। और क़ुर्ब क़ियामत में जब हजरत इमाम महदी तशरीफ लाएंगे तो उस वक्त सोने का बोलबाला होगा, उस वक्त सोने का बोलबाला होगा, और साथ ही साथ हजरत इमाम महदी सूद के निजाम का खात्मा फरमाएंगे, सूद के निजाम का खात्मा फरमाएंगे, और अदल व इंसाफ वाली तिजारत इस सिलसिले को आप आम फरमाएंगे। क्योंकि सूद जो है ये जुल्म की अलामत है, सूद ये जुल्म से भरा हुआ है, इसमें ना इंसाफ है ना मसावात है, बल्कि गरीबों का खून चूसना है। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने सूद खोरों को और सूदी लेन देन करने वालों को, सूदी निजाम जो लोग अपनाते हैं उन्हें शदीद वईदों के साथ जिक्र फरमाया, यहां तक कि अल्लाह ने उनको धमकी भी दी, उनको ये थ्रेट दिया गया कि जो सूदी निजाम करते हैं वो दरअसल अल्लाह से जंग मोल लेते हैं। क्योंकि बेगुनाह का माल लेना, मजलूम को सताना, किसी कमजोर को सताना,
ये बहुत ही शदीद गुनाह है जिसके हवाले से रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया। हजरत मुआज से मरवी रिवायत है, फरमाते हैं इय्याका व दावतल मज़लूम फइन्नहा लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाब, और एक रिवायत में फइन्ना लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाब। ऐ मास, चाहे जो भी हो जाए मजलूम की बददुआ से बचना, मजलूम की बददुआ से बचना, क्योंकि मजलूम की बददुआ और अल्लाह के दरमियान हिजाब नहीं होता। यानी किसी को मजलूम बददुआ दे दे, सताया हुआ बददुआ दे दे, तो वो दुआ उसकी नस्लें तबाह कर देती है, उनकी नस्लों तक पहुंचती है, उसकी जिंदगी बिगाड़ देती है। अल्लाह तबारक व तआला सूद के निजाम से उम्मत मुस्लिमा को नजात अता फरमाए, सूद के निजाम से हम सबको नजात अता फरमाए, सूदी कारोबार से हमें बचाए, सबको बचाए। रमजान करीम की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला हमें कुरानी अहकाम पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज के लिए हम इसी पे इक्तफा करते हैं इंशाअल्लाहुल अज़ीम। कल चंद नए मजामीन के साथ और चंद मुख्तलिफ मकामात से नई आयात के साथ इंशाअल्लाहुल अज़ीम हम चौथे पारे की इब्तिदा करेंगे, उस पर इंशाअल्लाह अज़ीम गुफ्तगू करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला जो बातें हमने यहाँ पे कही सुनी इसमें कोई खता हो, गलती हो, तो अपने प्यारे हबीब साहिब रौनाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदक़े में माफ़ फरमाए, और हमारी इस अदना कोशिश व काविश को अल्लाह हमारे लिए और जो भी इसका सबब है, जो भी इसमें मुआविन व मददगार हैं, सब के लिए अल्लाह इसको ज़रिया नजात व मग़फ़िरत बनाए। अस्तग़फिरुल्लाह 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 रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व ख़तीअतिन व अतूबु इलैह व मा अलैना इल्ला अल-बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आज ही SDI चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, हमारी हौसला अफजाई के लिए कमेंट्स, लाइक और शेयर भी करते रहें।